सुपर टेस्टी क्रिस्पी आलू बड़े की रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी ये आलू बड़ा बनता है। तो हेलो फ्रेंड्स, अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आलू के बड़े की रेसिपी। बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी तैयार होगी। तो देखिए, सबसे पहले हमने एक आलू को छील लिया है और उसको अच्छे से वॉश कर लिया था और इसमें डाली हमने पुदीना हमने थोड़ा सा कट करके डाला है। और अब हम इसमें शामिल करेंगे 1 चम्मच मैदे का। तो ये 1 चम्मच हमने मैदे का शामिल कर लिया है और 1 ही चम्मच हमें इसमें शामिल करना है रवे का, यानी सूजी को इसमें 1 ही चम्मच शामिल करना है। जितना हमने मैदा शामिल किया है उतना ही हम सूजी शामिल कर लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त ये बड़ा बनता है, तो इस तरह से आप ज़रूर से ट्राई करें। इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है ये रेसिपी। और अब हम इसमें शामिल करेंगे थोड़ा सा स्पाइसी और सॉल्ट। तो देखिए, थोड़ा सा हमने नमक शामिल करा है, बिल्कुल थोड़ा ही हमने नमक शामिल करा है। और जो हम स्पाइसी डालेंगे उसमें थोड़ा सा नमक होता है। अब हम इसमें शामिल करेंगे तीखी लाल मिर्च, बस थोड़ी ही शामिल करना है। थोड़ी थोड़ी चीज़ें हमें शामिल करना है। अगर आप इसको ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप इसमें ज़्यादा चीज़ें शामिल कर सकते हैं। ये सिर्फ हमने एक कच्चे आलू में बना रहे हैं। और थोड़ा सा हमने डाली है इसमें चाट मसाला। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिना पानी के ही मिक्स करना है, क्योंकि हमने जो आलू को घिस कर पानी में भिगो कर रखा था, फिर हमने पानी उसका निथार लिया था। तो बस उतना ही उसमें पानी रह गया है जो कुछ, लेकिन अच्छे से पानी को निथारना है जो हमने आलू छीला था और घिसा था। तो देखिए, अच्छे से इसको मिक्स कर लें। हमने बिल्कुल पानी नहीं डाला है, मैं आपको दिखा रही हूँ। बिल्कुल पानी मिक्स नहीं करना है हमें। अब हमें इसको करीब 2 से 3 मिनट ऐसे ही रेस्ट पे छोड़ देना है, ताकि इसमें जो सूजी और हमने मैदा डाला है वो अच्छे से भीग जाए। तो देखिए, 2-3 मिनट हो गए हैं और अब हम इसकी छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। तो एक आलू में हमारे 6 नाश्ते के पीसेस तैयार हुए थे। आप चाहें तो ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएं। तो देखिए, इस तरह से हमें इसको सेट कर लेना है हथेली पे थोड़ा सा पानी लगाकर। और बीच में हमें इस तरह से होल करना है उंगली की मदद से। देखें, बीच में इस तरह से जैसे हम बड़ा बनाते हैं, इस तरीके से हमें बनाकर रख लेना है सारे। ये देखें, हमने इस तरह से बना लिया है। तो और ये सारे हम इसी तरीके से बना लेंगे। और अगर आपको ये, क्योंकि कच्चा आलू है, थोड़ा सा हाथ चिपकेगा, तो आप इसमें थोड़ा सा तेल हाथों में या फिर पानी लगा लें और इस तरह से आप इसको होल करके बना लें। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक नाश्ता ये बनकर तैयार होने वाला है। तो देखिए, सारे इस तरह से हमने बना लिए थे। इधर हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है, हमें इसको डीप फ्राई करना है। तो अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। तेल में भाप आना शुरू हो चुकी है और इसको हमें डीप फ्राई कर लेना है। तो देखिए, 1 बाय 1 सारे हम इसमें शामिल कर लेंगे। और ये बिल्कुल भी नहीं टूटते हैं और इसमें हमें कोई भी चीज़ एक्स्ट्रा शामिल नहीं करना है, ना ही सोडा और ना ही कोई चीज़। और बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनकर तैयार हुए थे, अंदर से सॉफ्ट, ऊपर से क्रिस्पी क्रंची बने थे। तो इस तरह से आप इसको बनाकर ज़रूर से ट्राई करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो देखें, सारे इसमें शामिल कर लेना है। और इसी तरीके की नाश्ते की रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आपको ये नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी। ताकि मेरी हमेशा कोशिश यही है कि मैं आपके साथ न्यू नाश्ते की रेसिपी शेयर करूं और वो भी बहुत इजी हो, ताकि आपको बनाने में आसानी हो। इससे पहले भी मैंने आपके साथ कई नाश्ते की रेसिपी शेयर की हैं, तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि सबसे अच्छी नाश्ते की रेसिपी आपको कौन सी लगती है, तो उसी पे मैं आपको बनाकर बताऊं। तो देखें, फ्राई हो रहे हैं पीस और एक साइड हमने पलट ली है, दूसरे साइड से भी अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। बस अब हम इसको निकाल लेंगे और आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं।
तो अभी तो मैंने इसको ऐसे ही सर्व कर लिए थे, आप चाहें तो सॉस के साथ सर्व करें, बहुत टेस्टी लगते हैं। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा और वीडियो को फुल वॉच करने के लिए जज़ाकल्लाह खैर। देखिए कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। अल्लाह हाफिज़।